जैसे ही मौसम चेंज होता है ना, तो कफ एंड कोल्ड की जो समस्या है ना, हर पर्सन को ऑलमोस्ट टच करके जाती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आप एक स्विच कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लिख लीजिए 1172844 कोड का नंबर रहेगा। तरीका वही रहेगा, सर्कल बना लेना है ऐसे व्हाइट कलर का पेपर के ऊपर। उसके ऊपर आपने इस ब्लू कलर या ग्रीन कलर के पेन के साथ कोड को लिखना है, और कोड को लिखने के बाद पानी इसके ऊपर रखना है। ट्रांसपेरेंट बॉटल या ग्लास होना चाहिए। 20 to 30 सेकेंड रख लीजिए, अगर ज़्यादा भी रखेंगे तो और ज़्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद इस पानी को धीरे धीरे सिप सिप करके पी जाइए। दूसरा सर्कल बनाइए, सेम कोड लिखिए, उसको अपने पिल्लो के नीचे रखिए, और साथ ही साथ अपनी पॉकेट में भी रख के जा सकते हैं अगर आप वर्किंग है तो, या कहीं बाहर जा रहे हैं तो। बहुत जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा। मैं हूँ अंजू बिसिन, इफेक्टिव वास्तु से।